हाय गाइस, देखिए हमारे आज दावत है। यहाँ पर टॉप दिखा। अच्छा ये है, मेरे को लगा कुछ गंदा। हाय गाइस, वो फोटो के फ्रेंड्स देखिए इधर से इधर पे गाना बज रहा ना, जो मतलब कव्वाली फ्रेंड्स, तो वही है ना, अपनी है ना फ्रेंड की शादी में समझ लो। और देखिए फ्रेंड्स, ये देखिए फ्रेंड्स, जूम नहीं है क्या? है ना, जूम करके वो दिखा ना, वो सिंपल क्या वो ये देखिए जुरानी मंदिर का सिंबल है। ये देखिए अच्छे से दिख नहीं रहा है। ये देखिए हमारे कैमरा में दाल कोस गिर गया है। ये देखिए जुरानी मंदिर है। ये और आपको हम खाए दिखाते हैं, यहाँ से आप जब चाहे तब पूछ सकते हैं। देखो इसे बोलते खाए। ये देखिए जुदानी मंदिर, देखिए फ्रेंड्स, मस्त है ना फ्रेंड्स। बस अब नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे।